हेलो गाइज, हम में से बहुत से लोग एनिमल्स एंड बर्ड्स से प्यार भी करते हैं और कुछ लोग इन मासूम जानवर को अपने स्वार्थ के लिए मार भी डालते हैं। एंड गाइज, आपको इस बर्ड को देख कर क्या लगता है? क्या इसे किसी हंटर ने गोली मारी है? अगर आपको ऐसा लगता है तो आप गलत हो। सो गाइज, मैं आपको बता दूं, इन बर्ड्स को लजन ब्लीडिंग हार्ट डव के नाम से जाना जाता है और इन्हें किसी ने गोली नहीं मारी। ये रेड स्पॉट इनके लाल पंख हैं, ब्लड नहीं।